एक किसान गांव से आम का पौधा लाता है। एक तोता तालाब से चोंच में पानी भरकर लाता है। किसान खेत में गड्ढा खोदकर आम का पौधा लगाता है। फिर तोता और किसान मिलकर रोज उसे पानी देते हैं। कुछ दिनों बाद पौधा बड़ा हो जाता है और उसमें मीठे आम लगते हैं। किसान, तोता और एक गिलहरी मिलकर आम तोड़ते हैं और पेड़ की छांव में बैठकर आम खाते हैं। तभी एक हाथी आता है और खेल खेल में आम का पेड़ गिरा देता है। किसान उदास हो जाता है। फिर कहानी खत्म।